यूट्यूब चैनल शिफ्ट टू एक्सप्लोर। आज है 11 अप्रैल संडे। तो अभी सुबह का बज चुका है 6:35। हर संडे का जैसा इस संडे भी प्लान है आज बाहर जाने का। तो मैं और मेरा दोस्त मिलकर कुछ प्लान किया बाहर जाने के लिए। तो अब मैं निकल चुका हूँ। तो अभी बहुत सुबह है, अभी तक सब लोग रेडी है। तो अभी सब जाएंगे। तो डेस्टिनेशन कहाँ पर है आप लोगों को थोड़ा देर बाद बोलेंगे। और आप देख सकते हैं आज बहुत ही क्लियर स्काई एंड सनी डे है। तो बस अभी कार लेके जाएंगे। लाइक लास्ट वीक इस वीक भी प्लान है वहाँ पे लंच करने का और घूमने का। एक बहुत ही अच्छा जगह है। तो काफ़ी दिन से सोच रहा था कि जाऊँगा। तो चलिए स्टे ट्यून। तो मेरा बाकी जो फ्रेंड है सब शिव मंदिर में ही है। तो वो लोग को मैं शिव मंदिर से पिक कर लूँगा। मेरे साथ है आज शायन, शिशिर, रातुल और अनिमेघ। तो अभी हम लोग शिव मंदिर आ गए, हम लोग का दोस्त का घर के वहाँ। तो ये हम लोग का पैरा कमांडो आ रहा है। ये है पैरा कमांडो सिक्योरिटी स्पेशल फोर्स, ठीक है। तो अभी रिफ्यूल कर ले रहे हैं, बाकी सब रेडी है। ये बंदा जो है बहुत लेट कर रहा था फिर भी आ गया। और यहाँ पे पैरा कमांडो और मॉडल दोनों बैठा है। ये जो बंदा है पैरा कमांडो ये लेट कर रहा है। तो अभी हम लोग आ गए हैं यहाँ पे समथिंग बागराकोट में पराठा मोड़ बोलता है। तो यहाँ पे काफ़ी टूरिस्ट है। ये प्लेस स्पेशली पराठा के लिए जाना जाता है। तो यहाँ पे तो यहाँ पे पराठा, रोटी, मीट सभी मिलता है। वो लच्छा पराठा मिलेगा ना? हाँ लच्छा पराठा मेरे को एक चाहिए। तो अभी हम लोग ब्रेकफास्ट करेंगे। टूवर्ड्स डूअर्स। तो यहाँ पे आप जहाँ पे भी जाएंगे अच्छा व्यू ही मिलेगा। यहाँ पे इवन जहाँ पे ढाबा सब है, रेस्टोरेंट, उसके पीछे भी आइए तो इतना अच्छा हैवी आप करके खाके बोलती भाई। बाबा के पूछा वो ले जाओ तो के मर गाँव गाँव गाँव। Why are you crying? मटन पचोनी है ना। तो यहाँ पे ये आइटम है पचौनी, मटन पार्ट्स, मटन इंटेस्टाइन पार्ट्स। तो अभी निकल रहे, ब्रेकफास्ट ज़्यादा हैवी हो गया तो अभी निकल रहे। तो आगे में रुकेंगे, आगे में रुके कुछ लाइक मीट लेना है और पानी लेना है। तो मार्केट से वो लेकर सीधा चले जाएंगे छांगे वाटरफॉल्स की तरफ। तो अभी हम लोग गुरुवाथन आ चुके हैं और यहाँ से कुछ लास्ट शॉपिंग करना था। आई मीन मार्केटिंग, जैसे मीट हो गया, पानी हो गया, ये सब ले लिया।
तो अभी सीधा जाएंगे छांगे वाटरफॉल की तरफ। तो ऑलमोस्ट यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, यहाँ से लगभग आई गेस 20 to 30 किलोमीटर, आई डोंट नो, नॉट श्योर। ऑलमोस्ट आ ही चुके हैं, बट यहाँ का व्यू, और यहाँ पे हम लोग ज़्यादा नहीं रुक रहे हैं क्योंकि पीछे में आर्मी ट्रक आ रहा है, तो उसका एक बहुत बड़ा कॉन्वॉय आ रहा है, तो जल्दी जल्दी से निकल रहा है। और यहाँ का व्यू आप देखिए। तो सब लोग ब्लॉग पे लगे हुए हैं। इसका भी चैनल है ट्रैवल विद शैन, डू फॉलो। लास्ट 2 बार आ चुका हूँ यहाँ पर, बट बाइक पे, कार में फर्स्ट टाइम है। रोड तो काफ़ी अच्छा हो गया, काफ़ी बहुत अच्छा हो गया रोड, आप लोग इजीली गाड़ी लेके आ सकते हैं। तो सो फार सो गुड। नॉर्थ बंगाल में बहुत जगह है घूमने के लिए, बहुत, तो रियली तो हम लोग कभी वीकेंड पे घूमने के लिए इजीली आ जाते हैं। हम लोग अभी आ गए हैं लावा पे, एंड लावा टाउन जो है थोड़ा आगे से उस तरफ से जाता है, और वहाँ से ठीक उसका पहले ही राइट साइड में एक कट ले लेना पड़ता है। कट लेने से ऐसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का गेट है, तो इसी से ही आप कोलखलाम और चंगे फॉल्स की तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक टिकट लेना पड़ेगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की तरफ से, इट्स अराउंड 120 रुपीज़। और यहाँ पे अभी कोविड के वजह से मास्क कंपलसरी है, तो मास्क लाने गया, मैं मास्क लाना ही भूल गया था एक्चुअली, तो मास्क लाने गया और सब बस मास्क लेके अभी सब कुछ डन है। अभी यहाँ से 14 किलोमीटर है।
हाँ सो अभी हम लोग का जो डेस्टिनेशन था वहाँ पे आ गए हैं चांगे फॉल्स। तो यहाँ पे गाड़ी पार्क है और यहाँ से थोड़ा लाइक नीचे उतरना पड़ेगा। अब कितना नीचे उतरना पड़ेगा मालूम नहीं, बट रास्ता है। तो अब सब कुछ उतार लिया सामान, गाड़ी भी पार्क है। अब उसको भी ले है, हम लोग का साबुन ले लिया, हमने धोने के लिए साबुन ले लिया। तो दिस इज द वे और आई गेस चांगे फॉल्स वहाँ पे होगा नीचे। तो और आप बोल रहे हैं हाथ में क्या है? हाथ में मटन है और बस। बट ये देखिए ये सब क्या है भाई? ये सब क्या है? मतलब ट्रैश यहाँ पे डाल दिया, यहाँ पे गंदा कर दिया। बट मेरा ये शो पहनना ठीक नहीं हुआ। ये शो तो सैम 5 लीटर का पानी का बोतल लेना पड़ेगा। 5 लीटर का नहीं है तो 2 लीटर का 6 ले लिया। ये रीटेक लेते लेते व्लॉग में ये एक सीन के लिए 10 बार रीटेक लेते हैं। ओह माय गॉड, बहुत नीचा है, देखिए आप लोग। सो अभी ऑलमोस्ट टाइम हो चुका है 12:23। तो आधा घंटा बोला एक साइड में, लेट्स सी। और 12:23 बट उठने का टाइम में तो श्योर 45 मिनट्स। ये शॉर्टकट ले रहा है, ये शॉर्टकट ले रहा है। माय गॉड गाइस, डू विजिट यार, बहुत अच्छा जगह है। मतलब वो जो आने का रास्ता है ना, ऑफ रोड जो था, वो मैं एक बार हिमालयन लेके आऊँगा मेरा। तो मैं अपना हिमालयन लेके उसको श्योर आऊँगा यहाँ पे। तो ट्विंकल भी रहेगा नेक्स्ट टाइम, ट्विंकल तुम्हारे साथ यहाँ पे। तो ट्विंकल नेक्स्ट प्लान ट्विंकल के साथ यहाँ पे।
सो पिकनिक करने के बाद हाल कुछ इस तरह से है। सनलाइट नहीं था और अभी दिख रहा है। वहाँ पे बहुत अच्छा होम स्टे है।